मेरे चैनल वीडियोस मेकर को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो आपका स्वागत है आज की वीडियो में। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो पे कहा था कि आज हम आपको बताएंगे कि कैसे जो ऑडियो होता है जो वीडियोस में पीछे बैकग्राउंड पे लगता है वो कैसे लगाएं नहीं मतलब कि कैसे हम चूज़ करेंगे, क्योंकि आप सबको पता ही होगा जो वीडियो चैनल यूज़ करते होंगे। जिन्हें न्यू शुरू करना होगा उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि अभी इतना टाइम नहीं है। तो ये था कि वो अगर आप कोई कॉपीराइट वाला म्यूज़िक लगाते हो नए हो तो वो आपको यूट्यूब पे देखेंगे और छोटे से आपका चैनल भी डालेंगे। आजकल बहुत वैसे पागल हुए हैं यूट्यूब वाले। तो वो आपने जो यूट्यूब पे जाके नो कॉपीराइट साउंड का चैनल है, वहाँ से आप म्यूज़िक ले सकते हो। लिंक दिया होता उन्होंने, पर फिर आप क्रोम से भी जाके नो कॉपीराइट साउंड्स कर सकते हैं, पर आपको वैसे नहीं मिलेगा जो आप चाहते हो, हॉरर का चाहते हो, डांसिंग का चाहते हो वगैरह। तो आपको एक काम करना होगा, प्ले स्टोर पे जाके आपको सर्च करना होगा नो कॉपीराइट साउंड। नेट की थोड़ी प्रॉब्लम है इसलिए आपने सर्च करना नो कॉपीराइट साउंड। ये आपने कर लिया तो ये है NCS म्यूज़िक, ये ऐप का नाम है। तो आप इसको इंस्टॉल कर लें और ओपन कर लीजिए। तो ये है, तो आपने जो सी सेलेक्ट करनी है सर्च कर लो, हॉरर, डांसिंग वगैरह। और ये मैं जैसे करता हूँ प्ले। तो ये था, पर आप यहाँ से डाउनलोड नहीं कर सकते। आपको डाउनलोड करने के लिए क्रोम पे जाना होगा, और आप क्रोम पे जाके एक चीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च कीजिए नो कॉपीराइट साउंड्स डाउनलोड, और यहाँ पे दूसरे नंबर पे जहाँ पे लिखा होगा ना HTTPS इंस्ट्रूमेंटल एफेक्ट्स, तो यहाँ पे आपने जाना है। तो यहाँ से कोई भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और तो अगर आपने सब कुछ सीखना है कि काइन मास्टर कैसे यूज़ करें, कैसे डू करना है, तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो हम आपको वैसा ही बना देंगे वीडियो कैसे काइन मास्टर यूज़ करें और कैसे फुल यूज़ करें, फुल वर्जन जो होता है उसका। और आपको ये भी बात बतानी है कि कैसे अपनी वेबसाइट बनाए बिल्कुल फ्री। तो बाय गाइस, तब के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि जल्दी 1000 व्यूज़ हों और मैं मोनेटाइजेशन कर सकूं, तो आपके लिए रूल अप्लाई करूं और आप पैसे मिलें तो जैसे आपके लिए और बेटर वीडियोस बना सकूं। बाय गाइस।